2019 में अगर मैच के रोज बारिश हो गई तो क्या होगा? आईसीसी ने जबरदस्त प्लेइंग कंडीशंस का ऐलान कर दिया। अगर मैच ना हुआ तो क्या होगा? कौन सी टीम को कितने पॉइंट्स मिलेंगे? सेमीफाइनल में बारिश हो गई तो क्या होगा? अगर सेमीफाइनल किसी सूरत भी ना हो पाया तो क्या नतीजा निकलेगा? सेमीफाइनल बराबर हो गया तो क्या होगा? और फाइनल का हर सूरत फैसला होगा या नहीं? तफसील जानने से कबल हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हर अपडेट फौरी तौर पर मिल सके। नाज़रीन, क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 में आईसीसी ने दिलचस्प प्लेइंग कंडीशंस का ऐलान कर दिया है। लीग मैचों में मैच ना होने की सूरत में दोनों टीमों को एक एक पॉइंट मिल जाएगा, लेकिन सेमीफाइनल्स और फाइनल्स के लिए बारिश की सूरत में जबरदस्त ऐलान किया गया है। आपको बताते चलें कि बारिश की वजह से सेमीफाइनल ना होने की सूरत में अगले रोज मैच खेला जाएगा, जबकि मैच नामुकम्मल होने की सूरत में अगले रोज वहीं से मैच शुरू होगा जहां पर बारिश की वजह से रोका गया था। सेमीफाइनल टाई या बराबर होने की सूरत में सुपर ओवर से फैसला किया जाएगा। याद रहे कि इससे कबल सुपर ओवर से फैसला सिर्फ T20 मैचेस में किया जाता है, जबकि किसी भी सूरत में मैच ना होने पर लीग मैचों में ज्यादा पॉइंट्स लेने वाली टीम फातेह करार पाएगी। जबकि अगर फाइनल की बात करें तो फाइनल अपने मुकर्ररा दिन पर ना होने की सूरत में रिजर्व डे रखा गया है, जबकि बराबर होने की सूरत में सुपर ओवर में फैसला किया जाएगा, जबकि फाइनल के किसी भी सूरत में मुमकिन ना होने पर दोनों टीमों को मुश्तरका चैंपियन करार दे दिया जाएगा। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए